जो है वो की बोतलें हैं और छब्बीस हजार दो सौ के इंजेक्शन टैबलेट दोनों चीजें हैं उसके साथ में एक नाइट्रोजा पार्म है जो जो भारी मात्रा में मिली है तकरीबन एक लाख इक्यासी हजार छह सौ नब्बे टैबलेट और मिली है हाँ तपास के दौरान कुछ लोगों का इन्होंने एक दो लोगों का नाम बताया है બનાસકાંઠાના પાલનપુરમાંથી કેન્દ્રીય નાર્કોટિક્સ બ્યુરોને મોટી સફળતા મળી છે નાર્કોટિક્સ બ્યુરોએ બનાસકાંઠા જિલ્લાના પાલનપુરના દવાના એક ગોડાઉનમાં રેડ કરીને બે હજાર આઠસો કોડીની બોટલો તથા છવ્વીસ હજાર ટ્રામાડો ઇન્જેક્શન સહિતનો જથ્થો કબજે કર્યો છે ચાર દિવસ પહેલા એન્ડી ફાર્માસ્યુકલ કંપનીના માલિક સમીક્ષા મોદી અને સુનિલ મોદી પતિ પત્નીની ધરપકડ કરવામાં આવી હતી રિમાન્ડ

तकरीबन जो सात तारीख को जो एक एंटी फार्मास्यूटिकल के जो ओनर थे जो पति पत्नी हैं जो सुनील सुनील कुमार और जो समीक्षा जी हैं तो उन्हीं की फर्दर जो है ड्यूरिंग इंटर उनकी पाँच दिन की हमने पाँच सात दिन का रिमांड चाहिए था जिसमें से पाँच दिन का रिमांड हमें जो है ऑनरेबल कोर्ट ने प्रोवाइड किया था तो ड्यूरिंग इंटरोगेशन जो है उन्होंने बताया कि हमारा एक और गोदाम है जो कि पालनपुर में ही है तो उसी की जो सुनील कुमार हैं उन्हीं की निशानदेही पे हम जो है हमारी टीम आज हम पालनपुर में पहुँचे तो जो ढोबरी रोड के पे जो है एक उनका एक गोदाम मिला है और उस गोदाम के अंदर से आ, अंदाजन जो है वो अट्ठाईस सौ बहत्तर जो है वो कोडिन की बोतलें हैं और छब्बीस हजार दो सौ तीस ट्रामाडोल के इंजेक्शन व टैबलेट दोनों चीज़ें हैं उसके साथ में एक नाइट्रा है जो जो भारी मात्रा में मिली है तकरीबन एक लाख इक्यासी हज़ार छः सौ नब्बे टैबलेट वो मिली हैं और उसके अलावा अलावा क्लोना मिली है सोलह हजार छः सौ बीस उसके अलावा लोराजापाम 2030 टैबलेट और अल्फ्राजोलम जो है वो तकरीबन 2000 टैबलेट के आसपास की रिकवरी हुई है जो कुल मिला के तकरीबन कुल मिला के सैंतीस कार्टून के आसपास जो है वो अवैध एनडीबीएस दवाइयों के रिकवर किए हैं सर अब तक तो कितने रुपए का माल जब्त किया है और रिमांड में तपास करते डेट कुछ खुला है कि इन्होंने और भी कई डिस्ट्रीब्यूट किए थे हाँ तपास के दौरान कुछ लोगों का इन्होंने एक दो लोगों का नाम बताया है कि और जो विठल जोशी जो हमने पहले अरेस्ट किए थे उनका नाम भी इन्होंने बताया कि हाँ इन्हीं के द्वारा सप्लाई किया गया था तो वो भी है एक हमारे इन्वेस्टिगेशन की चेन पूरी हुई है तो उसी के रिगार्डिंग में और फर्दर एक दो जनों का और नाम आया जिसके रिगार्डिंग अभी इन्वेस्टिगेशन हमारी जारी रहेगी अच्छा तपास के में ऐसा कुछ हुआ कि वो फैक्ट्री उनकी थी वो लीगल हाँ ये बिल्कुल ये क्या था कि ये बड़े समझदार लोग कहूँगा मैं तो इनको कि इन्होंने मार्च माह में जो हमारी मुलाकात वाई सी दर्जी से भी हुई जो कि असिस्टेंट कमिश्नर हैं एफडीए के तो उन्होंने बताया कि इन्होंने अपना मार्च माह में अपना लाइसेंस सरेंडर कर दिया और लाइसेंस सरेंडर करने के बावजूद इन्होंने अपने नाम से अपनी कंपनी के नाम से ये उसके बाद में भी दवाइयाँ बनवाते रहें जो कि जो कि सिर्फ और सिर्फ नशे के लिए મેડિકલ નેટવર્ક ને ખતમ કરવા માટે જિલ્લા સહિત રાજ્યમાં વધુ સક્રિય થઈ છે આ સમગ્ર કેસમાં વધુ આરોપીઓ બહાર આવે તેવી હાલ તો શક્યતાઓ વ્યક્ત થઈ રહી છે બ્યુરો રિપોર્ટ ટુડે ગુજરાતી ન્યૂઝ